अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के वो इलाके जो आजकल शदीद बारिशों, सैलाब, क्लाउड बर्स्ट से शदीद तरीन मुतासिर हैं और वहाँ शदीद तरीन जानी नुकसान हो रहा है, वहाँ आज एक नई कुदरती आफत ने भी दरवाज़ा खटखटा दिया। और वो कुदरती आफत कुछ और नहीं बल्कि आने वाला एक शदीद ज़ल्ज़ला था, जो ज़ेरे ज़मीन 5.2 जिसकी शिद्दत रिकॉर्ड की गई। और केपीके के वो अजला जो बारिश से शदीद मुतासिर हैं, जहाँ पे सैलाब आया है, और वो अजला और जो रावलपिंडी इस्लामाबाद के इलाकों में ये ज़िलज़ले के झटके शदीद तरीन महसूस किए गए। रावलपिंडी इस्लामाबाद से तकरीबन 15 किलोमीटर दूर का इलाका है और ज़ेरे ज़मीन 10 किलोमीटर गहराई में ये ज़लज़ले के झटके ये वहां से जनरेट हुए। चूंकि इनकी गहराई बहुत कम थी ज़लज़ले की, तो इसलिए इसके झटके भी बहुत शदीद थे। खुदा का शुक्र है कि अब तक हमें किसी नुकसान की इतला नहीं मिली, लेकिन ये ज़लज़ला काफी शदीद नौयत का था। अब ये सवाल यहां पर उठ रहा है कि आने वाले जो इस वक्त सैलाब हैं, जो बारिशें हैं, जो क्लाइमेट चेंज है, जो क्लाउड बर्स्ट है, क्या इसका कोई ताल्लुक इस ज़लज़ले के साथ है? क्योंकि कुदरती आफात का इकट्ठे आना मुमकिन है कि एक साथ लिंक हो। तो आज इन सवालों का जवाब हम इसने अपने वीलॉग में तलाश करेंगे। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल।